क्योंकि भोपाल में हुई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक पत्रकार ने कफ सिरप कांड पर जैसे ही कुछ पूछा तो मुख्यमंत्री मोहन यादव अचानक झल्ला गए। आज मत लाओ सर, आज की बात करो, लगातार आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। आज अपने पूरे दिन की बात करें आप। सीएम यही नहीं रुके, इसके बाद तो उन्होंने इस मुद्दे पर न केवल अपनी सरकार की पीठ थपथपाई बल्कि कांग्रेस को भी घेरा। आपको जानकारी होगी कि हमारे अपोजिशन की पार्टी के अध्यक्ष जी घर घर नहीं जा पाए, वो एक जगह बिठा के बात कर रहे हैं। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता। सिर्फ छिंदवाड़ा जिले में ही कफ सिरप पीने से 14 बच्चों की मौत हो गई। हालांकि सरकार ने जिम्मेदार 2 ड्रग इंस्पेक्टर और 1 डिप्टी डायरेक्टर को सस्पेंड कर दिया है।